Hello guys and welcome. In the last video of pronunciation part 1, we had discussed about the Bordeaux region and we had seen what are the sub-regions in this Bordeaux region. This Bordeaux region ke andar kaun kaun se sub-region hai. It is located near the Atlantic Ocean. Atlantic Ocean aur yahan pe ek river thi jis river ke dono taraf ye main wine region Bordeaux ke jo hai wo located the, unke bare mein humne baat kari thi. If you want, you can watch the earlier video of pronunciation 1 where we have discussed about these regions. Now in today's video we are going to discuss about this area, this region which is called Burgundy or Bourgogne. Now agar baat kare to baat karne ke liye kafi kuch hai, there is lot of details which we can go into, but at the beginning level I believe that we should not go into the deep details. We should cover the most important parts. So if we go to read in the books, they give a hell lot of information, which some informations are relative at the beginning points and some information are really irrelative and they distract us from the getting the main points. So we will see what are the main points. So we can see here, it is very easy, don't get confused. It is just an area, it is the France. So this is the country which is the most famous when we read about the wines. So it has the more prominence. Is area ke andar jo smaller area hai, they are called the regions. What is the meaning of region? Smaller area. To hum bade area se specific areas mein jayenge aur chote areas mein phir in regions ke andar hum jayenge aur sub regions ko dekhenge. They are more specific and smaller areas. And we will see what are the climate, microclimate, soil, what type of grape and what type of wines they are making. Because as many times I have told that wine is 100% about the area. That is why we have to learn about the areas. Then only we can understand the wine. So if you are studying about wines, then it is important to understand. And if you are selling the wines, if you are in hotels or restaurant, you are selling the wines. So you need to understand which wine is more expensive, which wine has more worth, which wine is more premium by looking at the label. Aur us label pe dekh kar aapko kab pata chalega, when you know the areas, when you know the laws, when you know the designations of the wines in different area, ki iske andar kya follow hoti hai. Jo law Bordeaux ke andar follow hota hai, that is different, aur jo law hum Burgundy ke andar follow hota hai, जो बोर्डो की प्रीमियम वाइन को हम कैसे पहचानेंगे, दैट इज़ द डिफरेंट मेथड. बर्गंडी की प्रीमियम वाइन को हम कैसे पहचानेंगे, दैट इज़ द डिफरेंट. तो आइए देख लेते हैं व्हाट आर द डिफरेंट एरियाज इन इन बर्गंडी विच आर प्रोमिनेंट. तो ये बर्गंडी का वाइन मैप है एंड बर्गंडी इज अ टाइप ऑफ नैरो स्ट्रिप. ठीक है, इट इज़ नॉट अ राउंड एरिया, इट इज़ नॉट अ बिग प्लेन एरिया जिसके अंदर की जो सब रीजन्स हैं इसके अंदर होंगे. तो एज यू कैन सी, इट इज़ अ टाइप ऑफ स्ट्रिप, लॉन्ग स्ट्रिप है, यहाँ से स्टार्ट हुई और यहाँ से जाके फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ it is finishing. This is the north towards the top and it is the south. South में जाके ख़त्म हो रही है और इसके अंदर सिर्फ ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये 6 areas जो हैं, that is the most important. ये आप लोग याद रख लोगे तो Burgundy is covered. और कुछ आपको Burgundy में area में पढ़ने की ज़रूरत नहीं है. If you know these areas, then you are confident about talking about Burgundy. कोई भी आपसे पूछ लेगा तो. सो द फर्स्ट एरिया हम देख लेते हैं, दैट इज द शाबली, प्रोनाउंसिएशन इज शाबली, विच इज ऑन द टॉप. इट इज नियर द शैम्पेन रीजन. यहाँ से ऊपर से शैम्पेन रीजन शुरू हो जाता है, यहाँ से इसके ऊपर से. ओके, सो दैट इज वाई द क्लाइमेट इज डिफरेंट इन शाबली एंड इन हियर. देर इज अ बिग क्लाइमेट डिफरेंस, इट इज मोर चिल्ड, मोर कूलर एरियाज. बट ओवरऑल बर्गंडी जो है, इट इज़ क्वाइट कूल एज कम्पेयर टू बोर्दो. बोर्दो के कंपेरिजन में जो क्लाइमेट है वो ज़्यादा ठंडा है यहाँ पर.
कॉट दे न्यूई, इसके नीचे जो एरिया आ जाता है कॉट दे न्यूई है, दिस वन कॉट दे न्यूई। देन इसके नीचे है हमारा कॉट दे ब्यून, इनकी अलग अलग स्पेशलिटी हैं, अलग अलग वाइन्स हैं। कॉट दे शेलोन, शेलोने एंड दी मैकोनेस एंड दी बूजोलेज। नाउ इन छः के छः एरियाज जो हैं इनकी अलग अलग स्पेशलिटी हैं, अलग अलग तरह की वाइन्स हैं। बट मोस्ट प्रोमिनेंटली बोर्दो के बरगंडी के अंदर दो ही टाइप के ग्रेप्स हैं, वन इज वाइट ग्रेप जो है वो शार्डने हैं और रेड ग्रेप जो है वो पिनो नुआ है। तो ये याद करने में काफ़ी ईजी है, इसके अलावा भी एक दो ग्रेप्स हैं बट दे आर नॉट प्रोमिनेंट। थोड़ा बहुत उनका यूज़ है वाइन्स के अंदर बट इट इज़ नॉट प्रोमिनेंट। इसमें स्पार्कलिंग वाइन भी है और एलिगर और दूसरे ग्रेप्स भी हैं बट दे आर नॉट प्रोमिनेंट। तो अब देख लेते हैं कि शाबली के अंदर क्या है। अब हम इन एरियाज़ के अंदर जाएंगे, वी विल सी इन दीज एरियाज़ इनकी क्या क्या स्पेशलिटीज़ है और इनकी वाइन्स कैसी हैं, दैट इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग। तो ये पांच, ये छः एरिया जो है आप याद कर लें। ये छः एरिया याद करने के बाद में आपका जो बरगंडी है वो कवर्ड है। तो यू विल स्टार्ट फ्रॉम द टॉप, सो शाबली इज़ ऑन द टॉप एंड देन यू हैव ऑल द रीजन्स वन बाय वन एट द बॉटम, वन बाय वन फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। शाबली देख लेते हैं, शाबली के बारे में बात करिए। शाबली में क्या है, लोकेटेड ऑन द नॉर्थ नियर शैम्पेन रीजन, वेरी कोल्ड विंटर एंड मॉडरेट समर, सो द वेदर इज कोल्ड। फेमस फॉर अनओक्ड शार्डोने, वेरी नाइस क्रिस्पी क्रिस्प रिफ्रेशिंग मिनरेलिटी एक्सप्रेस करने वाली वाइन्स आपको शाबली से मिलती हैं, जिनमें बहुत ज़्यादा मिनरेलिटी है, बहुत ज़्यादा क्रिस्प है, बहुत ज़्यादा रिफ्रेशिंग है बिकॉज ऑफ द वेदर कंडीशन ऑल्सो, कोल्ड विंटर। ओके, इन कोल्ड एरियाज यू विल गेट मोर एसिडिक वाइन्स, मोर रिफ्रेशिंग वाइन्स एंड द सॉइल टाइप इज लाइम स्टोन। तो शाबली एक अपने आप में बहुत ज़्यादा फेमस AOC है और इसकी काफ़ी सारी अलग अलग कैटेगरीज भी आती हैं शाबली। तो शाबली इज़ अ स्टाइल ऑफ वाइन, ओके, और इसको कोई भी प्रोड्यूस कर सकता है। जो शाबली रीजन के अंदर वाइन प्रोड्यूसर्स हैं, दे कैन प्रोड्यूस देयर ओन। सो शाबली के बाद में आप देखोगे काफ़ी सारे प्रोड्यूसर के नेम ऊपर रहेंगे और ये शाबली वाइन रहेगी। और इसके नीचे जो है आप जो जो कैटेगरी है शाबली की, शाबली क्लासिफिकेशन, शाबली के अंदर आपको काफ़ी सारी क्लासिफिकेशन मिलेंगी, क्वालिटी क्लासिफिकेशन। सो देर आर डिफरेंट एरियाज विच कैन मेक द बेटर शाबली। सो शाबली ग्रैंड क्रू इज द मोस्ट एक्सपेंसिव एंड द बेस्ट शाबली। एंड देन वी हैव द शाबली प्रीमियम क्रू। प्रीमियम क्रू की बॉटल के ऊपर आपको 1ER भी लिखा हुआ मिल सकता है, 1ER क्रू, सो दैट इज ऑल्सो प्रीमियर क्रू। सो शाबली प्रीमियम क्रू। देन शाबली AOC, इट विल बी जस्ट रिटर्न शाबली एपिलेशन ऑरिजिन कंट्रोले, सो दैट इज द सेकेंड लेवल। एंड द पैती शाबली इज द मोस्ट चीपेस्ट वन, पैती शाबली। सो दे कैन गेट दी देयर ग्रेप्स फ्रॉम अ बिगर एरिया और एनी वेयर, इट इज़ नॉट स्पेसिफाइड। बट दीज प्रीमियर क्रू एंड ग्रां क्रू दे आर स्पेसिफिक एरिया, कि एक छोटे एरिया से ही स्पेसिफिक जो अच्छे एरिया है वहीं से ग्रेप लेकर इन्होंने अपनी वाइन बनाई है। सो दिस विल बी द क्लासिफिकेशन ऑफ शाबली। तो नाउ अब हम बात कर लेते हैं जो नंबर वन है, दैट इज द लीस्ट एक्सपेंसिव एंड लीस्ट इन द क्वालिटी, द चीपेस्ट क्वालिटी वन, दिस इज द पैती शाबली। एंड नंबर टू इज द शाबली। So by looking at the bottle, how you will know that which one is more expensive, which one is more premium, and if you are going to explain to the guest which one comes from where. So it is a very generic, very general type of wine. And Shabli, they also have bigger area to choose their grape from. So jitne zyada bade area se ye log grape le sakte hain, utna zyada wine ka price kam hoga। जितना ज़्यादा जितने ज़्यादा स्पेसिफिक हो जाएंगे, तो शाबली प्रीमियम क्रू, ये प्रीमियम क्रू रीजन एरिया से ग्रेप लिए गए हैं और वहाँ के ग्रेप दे आर वेरी रैपिटेड, दे आर वेरी एक्सपेंसिव। सो दैट इज़ वाई प्रीमियम क्रू इज़ मोर एक्सपेंसिव।
और ग्रांड क्रू बहुत कम ऐसे एरियाज हैं जो कि ग्रांड क्रू में लिस्टेड हैं, जिनकी ग्रेप क्वालिटी बेस्ट है। उन एरियाज से अगर ग्रेप्स लेके शाबली वाइन बनाएंगे सो दैट विल बी ग्रांड क्रू एंड दैट विल बी द मोस्ट एक्सपेंसिव शाबली। सो पैतीस शाबली एंड शाबली, देन वी हैव प्रीमियर क्रू एंड देन ग्रांड क्रू इज द मोस्ट एक्सपेंसिव वन। शाबली डिस्कस कर लिया, उसके बाद में है कॉट द नुई, फेमस फॉर पिनो नुआ रेड। सो पिनो नुआ इज अ टाइप ऑफ ग्रेप विच मेक्स अ लाइट बॉडीड डेलिकेट वाइन्स, बट देयर वाइन इज वेरी कॉम्प्लेक्स। ओके, नॉर्मली वी कैन नॉट एज लाइट वाइन्स फॉर अ लॉन्गर टाइम, बट दीज वाइन्स फ्रॉम बर्गंडी दे आर एज वर्दी। इवन दे आर लाइट वाइन यू कैन एज एंड दे बिकम वेरी कॉम्प्लेक्स। तो ये कॉम्प्लेक्सिटी भी मेन रीजन है कि ये वाइन्स एक्सपेंसिव है। प्रोड्यूस वन ऑफ द वर्ल्ड मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन, तो सेम लाइक बोर्डो, बोर्डो है डिफरेंट स्टाइल बट दे आर ऑल्सो प्रोड्यूसिंग मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन्स एंड दे आर ऑल्सो प्रिपेयरिंग, दे आर ऑल्सो मेकिंग मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन्स इन बर्गंडी रीजन फ्रॉम पिनो नुआ। दे आर मेकिंग फ्रॉम मेरलो इन बोर्डो, दे आर मेकिंग फ्रॉम मेरलो और कैबर्ने सोविनियों और बोर्डो ब्लेंड से वो लोग वाइन बना रहे हैं। और देयर वाइन इज वेरी, देर इज अ लॉट ऑफ डिफरेंस, दे आर फुल बॉडीड बट दे आर मीडियम बॉडीड एंड दे आर मेकिंग फ्रॉम पिनो नुआ ग्रेप से बना रहे हैं। वाइन आर कॉम्प्लेक्स, जैसे मैंने बताया था, वट इज कॉम्प्लेक्सिटी दैट द फ्लेवर्स आर नॉट वेरी सिंपल। एक सिप में आप लोगों को पता नहीं चलेगा क्या फ्लेवर है। यू कैन नॉट जस्ट से स्ट्रॉबेरी, यू कैन नॉट जस्ट से इट्स ब्लैक करंट, और यू कैन नॉट जस्ट से इट इज, इट हैज़ अ लॉट ऑफ डिफरेंट फ्लेवर्स एंड यू जस्ट गेट लॉस्ट इन दी फ्लेवर्स एंड यू कैन नॉट रियली एक्सप्लेन वट आर द फ्लेवर्स। सो दैट इज कॉल्ड योर कॉम्प्लेक्सिटी, दैट इन एवरी सिप यू गेट डिफरेंट टाइप ऑफ फ्लेवर प्रोफाइल। 80% वाइन मेड हियर आर रेड एंड 20% आर फ्रॉम शार्डोने ग्रेप ओनली। सो मोस्टली कॉट द न्यू आर मेकिंग रेड वाइन्स फ्रॉम पिनो नुआ ग्रेप। उसके नीचे जो हमने एरिया देखा था दैट वाज दी कॉट द ब्यून, मोर प्रीमियम वाइट देन रेड। सो जो इसके ऊपर एरिया था दैट वाज मेकिंग दी मोर रेड वाइन्स कॉट द न्यू एंड इट इज मेकिंग मोर प्रीमियम वाइट वाइन्स। सो फेमस लाइक शशाने मोन्त्राशे, पुलिंग नि मोन्त्राशे, मेयर सॉल्ट एंड वॉल्ने रेड इज देयर मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन्स एंड मोस्ट प्रीमियम वाइन्स ऑफ दिस एरिया। सो कॉट शेलोने द नेक्स्ट रीजन, इट मेक्स अनएक्सपेंसिव पिनो नुआ एंड क्रेमान स्पार्कलिंग वाइन्स। देर इज नो ग्रां क्रू विनियार्ड, दैट मीन्स इट डजेंट हैव ग्रां क्रू लेवल ऑफ वाइन्स। ग्रां क्रू मीन्स मोस्ट प्रीमियम एरियाज, प्रीमियम एरियाज। फेमस वाइन्स आर रूली, बर्गोन, दे आर नॉट मेकिंग वेरी एक्सपेंसिव वाइन्स इन कॉर्थ शेलोने। तो अभी तक जो हमने तीन सब रीजन ऊपर डिस्कस किए हैं, शाबली, कॉर्ट दी ब्यून एंड कॉर्ट दी न्यूई, दे आर मेकिंग द मोस्ट एक्सपेंसिव वाइन सो फार। कॉर्थ शेलोने इज नॉट दैट मच प्रीमियम। द मैकोनेस यूजली व्हाइट ग्रेप्स टू मेक द व्हाइट वाइन। लार्जेस्ट सब रीजन ऑफ बर्गंडी, सबसे बड़ा सब रीजन है। क्लाइमेट इज रिलेटिवली वार्मर, देयर फॉर इट शोज राइप फ्रूट सच एज एप्पल, पाइन एप्पल एंड वाइट पीच। तो जो क्लाइमेट है यहाँ तक आते आते, जैसा कि मैंने बताया था शाबली से शुरू हुआ था, शाबली इज द मोर चिल्ड, मोर कोल्ड, कोल्डर एरिया एंड एज वी गो टूवर्ड्स द साउथ इट गेट्स लिटिल बिट वार्मर। सो वही इफेक्ट हमें ग्रेप्स के ऊपर भी देखने को मिलता है कि जो ग्रेप की जो वाइन है उनके वाइन के इफेक्ट्स जो है वो राइप फ्रूट की तरफ चले जाते हैं, जैसे कि एप्पल, पाइन एप्पल, वाइट पीच एक्सेट्रा। मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरियाज आर द पुई फुसे। सो दीज आर दी मोस्ट एक्सपेंसिव एरिया ऑफ मैकोनीस। मैकोनीस के बाद में आ जाता है बुजोलेस। बुजेले इज वेरी गुड वाइन रीजन मेकिंग फ्रेश रेड वाइन, लाइट बॉडीड
रेड वाइन फ्रॉम गेमे ग्रेप। गेमे ग्रेप को यूज़ करके ये बहुत ही लाइट बॉडीड फ्रूटी रेड वाइन बना रहे हैं। जो गेमे ग्रेप है इट इज़ अ थिन स्किन्ड लाइट बॉडी एंड फ्रूटी ग्रेप। सो आई थिंक इट इज़ द वेरी फ्रूटी रेड वाइन। रेड वाइन कैटेगरी के अंदर इतनी फ्रूटी वाइन्स नॉर्मली फ्रांस में नहीं मिलेंगी। ये बहुत ही ज़्यादा फ्रूटी है, बहुत ही ज़्यादा रेड फ्रूट्स इनके अंदर है। फॉर एग्जाम्पल स्ट्रॉबेरी एंड एप्पल। सो वेराइटी विद लो टैनिन। सो टैनिन इज़ वेरी वेरी लो। यूजली सर्व स्लाइटली चिल्ड। तो इन वाइन्स को आप थोड़ा चिल्ड भी सर्व कर सकते हैं। दे टेस्ट वेरी गुड वेन सर्व लिटिल चिल्ड। तो टेम्परेचर जो वाइन का है, हम किस टेम्परेचर पे सर्व करते हैं, दैट नॉर्मली डिपेंड्स ऑन दी बॉडी ऑफ द वाइन। इफ इट इज़ लाइट बॉडी, वेरी वेरी लाइट बॉडी, इट विल बी सर्व चिल्ड। तो जैसे जैसे बॉडी बढ़ती है, जैसे जैसे विस्कोसिटी वाइन की बढ़ती है, वैसे वैसे उसका टेम्परेचर में थोड़ा थोड़ा बढ़ोतरी हो जाती है। तो जैसे जैसे उसका विस्कोसिटी या बॉडी कम होगी, ऐसे ऐसे टेम्परेचर भी हम उसका कम करेंगे सर्विस में। बुजुले वाइन के अंदर भी अलग अलग कैटेगरीज हैं, जैसे कि इसके अंदर 39 विलेजेस हैं बुजुले सब रीजन के अंदर। तो उनमें से किसी विलेज से अगर वाइन बनी हुई है तो हम उसको बोलेंगे बुजुले विलेजेस। उनमें से किसी भी, अगर अगर वाइन के ऊपर सिर्फ बुजुले लिखा होगा दैट मीन्स इट इज़ वेरी जनरल काइंड ऑफ वाइन, कहीं से भी ग्रेप लेके बना दिया गया है। अगर बुजुले विलेजेस लिखा है तो इसका मतलब किसी एक इन 39 जो अच्छे विलेजेस हैं उनके ग्रेप से बनी है। और अगर क्रू बुजोले लिखा है तो इसका मतलब उसमें विलेज का नाम मेंशन होगा, दैट मींस इट इज़ कमिंग फ्रॉम अ रेपुटेड विलेज ऑफ दिस 39 विलेजेस। 39 विलेज के जो रेपुटेड विलेज हैं उनमें से बनेगी। सो दैट विल बी क्रू बुजोलेज। और कहीं से भी उठा के बना देंगे तो दैट विल बी बुजोले AOC ओनली। और 39 में से बनाएंगे तो दैट विल बी योर बुजोले विलाजिज। सो दीज आर दी 39 रेपुटेड। इनमें से और ज़्यादा रेपुटेड जो है दैट विल बी क्रू बुजोलेज, जिनमें विलेजेस के नाम वाइन की बॉटल के ऊपर होंगे। हम इनको देख लेते हैं कि कैसी वाइन की बॉटल्स, जैसे हमने शाबली की देखी थी। तो दिस इज़ दी बुजोले AOC नंबर 1। तो इट सेज ओनली बुजोले, इट डजन से एनी वर्ड ऑफ विलाज। सो दैट मीन्स इट इज़ जस्ट अ नॉर्मल वाइन, कहीं से भी ग्रेप लेकर इसको बना दिया गया है बुजोले के किसी भी विलेज से। अब वो प्रीमियम विलेज है या नहीं है, वो कहीं से भी ग्रेप लेके इसको बना दिया गया है। सो दिस विल बी द मोस्ट चीपेस्ट वन, बुजोले विलाज। इसके अंदर विलाज लिखा है दैट मीन्स इट इज़ मेड फ्रॉम वन ऑफ द 39 विलेजेस। 39 विलेजेस में से जो रेपुटेड वन है उनमें से बनाई गई है। एंड देन इट रिटर्न्स, इट सेज फ्लूरी। फ्लूरी इज़ अ रेपुटेड विलेज ऑफ दी बुजोले विलाज, जैसे कि ब्रूली है या फ्लूरी है, मॉर्गन। दीज ऑल आर दी मोस्ट प्रीमियम विलेजेज ऑफ दी बुजोले। सो दिस विल हैव दी रिटन फ्ल्यूरी विलेज नेम ऑन दी बॉटल। सो दैट इज द मोस्ट एक्सपेंसिव एंड मोस्ट प्रीमियम वाइन। सो थैंक यू सो मच। इन टूडेज वीडियो विल डिस्कस ओनली दिस मच। सो बरगंडी रीजन इज कवर्ड। रिकैप करने के लिए हम देख लेते हैं कि हमने 6 जो डिफरेंट 6 डिफरेंट एरियाज के बारे में पढ़ा है। इसके अंदर 6 सब रीजन्स हैं। तो एक बार रिकैप कर लेते हैं। तो हमने देखा था शाबली, ये 6 रीजन्स हैं इसके अंदर। मेनली शाबली सबसे ऊपर है जो कि कोल्ड रीजन है, नॉर्थ की साइड है। और शार्डोने ग्रेप से ये बहुत ही रिफ्रेशिंग और अनओक्ड वाइन बना रहे हैं। उसके बाद में हम आ जाते हैं नीचे कॉट दी न्यूई। दे आर मेकिंग मोर पिनो नुआ बेस्ड ग्रेप्स वाइन, मोर एक्सपेंसिव पिनो नुआ बेस्ड रेड वाइन्स। देन कॉट दी ब्यून, दे आर मेकिंग मोर प्रीमियम वाइट्स देन रेड। इसके बाद में कॉट शेलोनेस, दे आर मेकिंग जस्ट एवरेज वाइन्स। देर इज नो ग्रांड क्रू एरिया इन दिस एरिया। एंड देन वी हैव द मैकोनेस, दे आर ऑल्सो मेकिंग वाइट वाइन मोर। मैकोन विलाज दिस एरिया, दे आर मेकिंग मैकोन विलाज वाइन्स। और यहाँ तक आते आते हैं द वेदर कंडीशन इज लिटिल बिट वार्मर, सो दे आर वाइन्स आर मोर फ्रूटी। एंड एट द बॉटम इज द बुजोले टूवर्ड्स द साउथ,
दे आर मेकिंग रेड वाइन फ्रॉम द गैमी ग्रेप विच इज़ वेरी लाइट बॉडीड एंड वेरी फ्रूटी एंड दे हैव डिफरेंट कैटेगरीज. सो दीज आर द सिक्स एरियाज. आई होप यू गॉट दीज एरियाज एंड देर शुड नॉट बी एनी प्रॉब्लम. इफ़ यू हैव एनी कमेंट एनी थिंग यू कैन आस्क इन द कमेंट सेक्शन. हाउ एवर वी विल गो इन द डीप डिटेल्स इन लेटर वीडियोज. थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग.